जो हमारी 9 मुर्गियाँ थी उनमें से ये मुर्गियाँ बची हैं हमारे पास। 9 मुर्गी हमारे पास, तो उसमें से 3 सिर्फ मुर्गियाँ बची हैं। और आप लोगों से एक बात शेयर कर रहा हूँ भाई, हमारे इसको क्या नाम दूँ मैं, माशाल्लाह से अब ये माँ बनने वाली है, मतलब ये ब्रीड करने वाली है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सारे ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे अपनी लाइफ को। तो एंजॉयमेंट कर रहे हो तो एंजॉयमेंट थोड़ी इधर भी लाओ भाई। यार कल की वीडियो मैंने पोस्ट करी, वो आप लोगों को कैसी लगी यार? जैसा मैंने उससे रिस्पॉन्स रखा था अच्छा आया, लेकिन उतना अच्छा नहीं आया जितना मैंने चाहा था भाई। मैंने आउटिंग गया, मैंने लोगों से इंटरव्यूज़ लिए और बहुत से लोगों ने मेरे को उल्टे जवाब भी दिए, आप लोगों ने देखे होगा। तो बड़ी मुश्किल से मैं निकला और मेरा कोई ऐसे व्यूज़ दे के नहीं गई। तो कोई बात नहीं, हम लोग ऐसी मेहनत कंटिन्यू रखेंगे और इंशाल्लाह एक दिन हमारे 1K व्यूज़ भी आएंगे। मेरे को ऐसा लगा कि वो कंटेंट लोगों को ज़्यादा पसंद है, तो हम लोग वो कंटेंट भी साथ में रखेंगे और ये भी, और चैलेंजिंग वीडियो भी हम लोग साथ ही बनाएंगे। तो यार आज मैं बहुत टाइम बाद आया, छत पे परिंदे भी मेरे को देख के पहचान नहीं रहे, पता नहीं कौन आ गया यार ये। तो अब मैंने उनको डालना है दाना वाना, जब से मुबशिर दाना वाना डाला था। और यार लॉस तो आप लोगों को फिर मैंने बताया कि मेरा कितना ज़्यादा हुआ, आप लोग खुद भी जानते हो। 2 मुर्गे भी मर गए, फैंसी मरा, उसके बाद वो वाइट वाला मुर्गा भी मर गया। अब वो 3 मुर्गियाँ बची हैं, उनके लिए खुद डॉक्टर मैं बना हूँ, उनको मैं इंजेक्शन लगाता हूँ, उनको एक डोज़ लगती है, वो डोज़ में लगाता हूँ, जिसकी वजह से अभी तक वो अल्हम्दुलिल्लाह वो तीनों मुर्गियाँ सेव हैं। तो अब हम लोग जल्दी परिंदों को दाना वाना डालते हैं। और एक और बात यार, आज कराची और गर्मी का मैच है, तो कमेंट सेक्शन में लाजमी बताना आप लोग कौन सी टीम को सपोर्ट कर रहे हो, बाबर या आमिर। चलते हैं वीडियो की तरफ। तो यार कल हम लोग थोड़ी और बुलबुल लेके आए थे, एक बुलबुल हम लोग लेके आए थे, तो मतलब बाबा लेके आए, मैं नहीं लेके आया था, बाबा लेके आए। तो उन्होंने पिंजरे में ला के जैसी डाली, इतने में हमारी एक फीमेल मर गई। और अभी मैं तुम्हें क्या बताऊं, ये देखो इसकी हरकतें देखो, ये कहाँ पे आ गई है। मैं यहाँ पे वीडियोस बना रहा हूँ, इसको ऊपर चढ़ने की पड़ गई, अदरवाइज़ ये ऊपर नहीं चढ़ती है और ना ऊपर आती है। आज जब मैं ऊपर आया तो इसको ऊपर आने का भी होश आ गया। हाँ तो भाई बुलबुल लेके आए हम लोग, तो उसकी फीमेल लाए थे हम लोग। यार क्या बोल रहा हूँ मैं भी, अरे कहना क्या चाहते हो? फीमेल लाए थे तो मेल मर गया। अच्छा, तो हम लोगों ने फिर उसकी फिर वही देखभाल, वही दफना वो सब कुछ किया, और 2 चूज़े भी मर गए थे, एक चूज़ा भी बचा है। यार ये कहाँ आ रही है, ये देख रहे हो कैमरे के आगे आ रही है ये। मैं वीडियो बना लूँ, ये गलत, ये देखो यार इसके काम देखो, ये हरकत है, ये देखो ये कैमरे के इतना करीब आ गई है ना। मैं इसको नीचे उतारता हूँ पहले, आओ नीचे आओ, शाबाश शाबाश शाबाश। ये देखो भाई ये नीचे आ गई, सही हो गया भाई। अच्छा तो कहाँ थे हम लोग? हाँ हम लोग थे बुलबुल पे। अच्छा, बुलबुल लेके आए, फीमेल लेके आए, मेल मर गया भाई। फिर उसके बाद हम लोगों ने उसको दफनाया, उसके बाद पता चला 2 चूज़े हमारे मर गए, तो वो 2 चूज़े हमने दफनाया। अब वो बीमारी जो चल रही है, ये बीमारी यार आप लोगों को भी किसी बट को लगे तो मैं बता देता हूँ। 5 लख की एक पाउडर टाइप की होती है वो, और एक न्यूट्रियम एक लिक्विड होता है, और इसके साथ 3 cc का इंजेक्शन, वो मिक्स करके उसको लगाना होता है। जहाँ पे मुर्गी के सीने में गोश्त हो वहाँ लगा दो, उससे ये होता है कि वो बच जाता है, ठीक है। मतलब एक बार अगर वो इस बीमारी से निकल गए ना, तो आइंदा उनको बीमारी कभी भी नहीं लगेगी। ये मैंने पढ़ा भी और मैंने देखा भी था। तो मेरे को एक बंदे ने बताया था यार, उस बंदे का बहुत शुक्रिया, जिसकी वजह से अभी मेरी 3 मुर्गियाँ सेव हैं, वरना मेरे टोटल बर्ड्स को तो नहीं, मुर्गी मुर्गा को खैर मेरे सबको ये बीमारी लग चुकी थी। चूज़े ही मेरे मर गए थे, 3 मर चुके हैं, 2 अभी नीचे, उनकी भी हालात अभी ऐसे चल रहे हैं कि बिल्कुल। अब मैं वो सोच रहा हूँ यार, वो मैं काट के किसी गरीब को दे दूँ या फिर मैं परिंदों को खिला देता हूँ, क्योंकि मरे जा रहे हैं, अच्छी बात नहीं है। इससे अच्छा ये है कि किसी के पेट में चले जाएँ, वो दुआएँ दे देगा हमें। तो भाई चलते हैं हम लोग इनको दाना डालने के लिए, बेसब्री से। अब मेरे को देखना, शायद ये लोग मेरे को पहचान गए अब, क्या मालिक है, यही खाना वाना डालता है, ठीक है। यार। तो बहुत दिन से ना मुझे जैसे मैंने खोल भी किया था, मैंने छोटे वाले भाई को खाना बना हुआ था, तो आज थोड़ी मेहनत लगती है, तो हम लोग ऐसा करते पहले इन लोगों को खोलते हैं, फिर हम खाना वाना डालना शुरू करते हैं। दाना भी ख़त्म हो गया भाई, दाना भी अब हमें कल लेके आना है। आप लोगों को पता है कद छोटा होने का नुकसान है, डब को दाना नहीं डाल
पाता तो पहले पटरा रखते हैं यार। और ऐसे में उनको ब्रीडिंग में हाथ में डालते हैं तो डब की बेटी होती है, जिसकी वजह से मैं खुश हो जाता हूँ कि हाँ यार डब ने ब्रीडिंग कर दी। और जब मैं देखता हूँ तो कोई अंडा वंडा ही नहीं है यार। यार तो अभी मैंने सोचा जब हमारे बर्ड्स मतलब सेट हो जाएंगे, जैसे बुलबुल और क्या बोलते हैं, जैसे मुर्गियाँ बिल्कुल सेट हो जाएंगी, तो इनको हम एक लकड़ी वाले पिंजरे में शिफ्ट कर देंगे। और उसके बाद हम लोग बुलबुल को ऐसा करेंगे नीचे शिफ्ट कर देंगे, क्योंकि मैंने सुना है लोग जितना ज़्यादा ये परिंदों को देख के खुश होती है उतना ज़्यादा बोलती है। तो हम ऐसा करेंगे, इनको जाली से बांध देंगे नीचे पिंजरे के साथ, मतलब इनको तो जाली से नहीं बांध सकते, पिंजरा समेत हम इनको जाली के साथ बांध देंगे। और हम फिर इन सारे बर्ड्स को पार्टीशन करके रख देंगे। जैसे डब के हम लोग 4 पेयर, 2 पेयर हम ऊपर कर देंगे, 2 पेयर हम लोग नीचे कर देंगे। ऐसे पिंच के हम लोग पूरे पोर्शन में हम लोग पेयर कर देंगे। जो पेयर ब्रीड पे होंगे उनको 2 को हम साथ रख देंगे और बाकी 3 हम लोग एक साथ रख देंगे। यार मैंने पहले सुना ही था कि बुलबुल जो है वो कीड़े मकोड़े बड़े ज़्यादा शौक से खाती है। मैंने सुना था आज ना कि बुलबुल बड़े शौक से कीड़े मकोड़े खाती है। और आज मैंने देख भी लिया कि मैंने अब उसकी कुंडेली उठाई तो उसके नीचे कुछ कीड़े थे, तो वो कीड़े वो ऐसे शौक से इस टाइप पे खा रही है। और 4-5 चीज़ें कोई ज़्यादा नहीं थे तो वो खा चुकी है, इस वजह से मैं दिखा नहीं पाया यार। और बस अभी बचे भी नहीं है, मेरे को ऐसा लग रहा था कि इसके नीचे कीड़े मकोड़े होंगे और आज इन लोग अच्छा लगेगा। तो बुलबुल भाई मेल बड़ी खुशी से खा रहा है, फीमेल हम लोग नहीं लेके आए हैं तो वो नहीं खा रही है। जो हमारी 9 मुर्गियाँ थी उनमें से ये मुर्गियाँ बची हैं हमारे पास, 9 मुर्गी हमारे पास, तो उसमें से 3 सिर्फ मुर्गियाँ बची हैं। और आप लोगों से एक बात शेयर कर रहा हूँ भाई, हमारी माशाल्लाह से, इसको क्या नाम दूँ मैं, माशाल्लाह से अब ये माँ बनने वाली है, मतलब ये ब्रीड करने वाली है। मैं सो के उठा तो मुझे ये बात सैफ ने बताई कि भाई बिल्ली माशाल्लाह से माँ बनने वाली है, मतलब ब्रीड करने वाली है। तो अब हम लोग देखते हैं जल्द से जल्द भाई कि कब ब्रीड करती है। मेरे हिसाब से 1-2 दिन में ब्रीड अप कर देगी। हाँ तो भाई जैसे मैंने बताया था कि हमारे जिस दिन 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए हम लोग उसके बाद मास्टर केज बनवा लेंगे। तो यार जल्द से 1000 सब्सक्राइबर करवा दो, मैं भी चाहता हूँ मास्टर केज बनवाना, तो जल्द से 1000 सब्सक्राइबर करवा दो, फिर हम लोग मास्टर केज भी बनवा लेंगे। तो यार ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगी। वीडियो को पसंद आई हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। अगर चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अपना बहुत सारा ख्याल रखना। गुड बाय।